मिलाकर जमीन पर नाचती थीं। एक नन्हा सा हाथी रहता था जिसका नाम था टिटो। जहाँ उसके उम्र के बाकी हाथी नदी में खेलना या मीठी घास खाना पसंद करते थे, टिटो की नज़रें आसमान पर लगी रहती थीं। एक दिन जब वह रंग बिरंगे पक्षियों को नीले आसमान में उड़ते हुए देख रहा था, टिटो ने एक लंबी सांस ली और बोला, काश मैं भी उड़ सकता। उसका छोटा सा दिल भी पक्षियों की तरह ऊंचा उड़ने के ख्वाब देखने लगा। पेड़ों की ऊंचाई से भी ऊपर, बादलों के पास, अपने पंखों वाले दोस्तों के साथ पक्षियों की तरह उड़ने का सपना लेकर टिटो ने उड़ने की कोशिश करने की ठान ली। उसने अपनी पहली कोशिश की अपनी पीठ पर रंग बिरंगे गुब्बारे बांधकर। अब तो मैं जरूर उड़ जाऊंगा, उसने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन अफसोस, गुब्बारे बस हवा में लहराते रहे और टिटो वहीं जमीन पर अड्डा रहा, बिल्कुल भी नहीं हिला। फिर उसे जंगल में कुछ बड़े बड़े पत्ते मिले। ये मेरे पंख बन सकते हैं, उसने खुशी से चहकते हुए कहा। उसने उन पत्तों को पकड़कर जोर जोर से फड़फड़ाना शुरू किया, लेकिन न उड़ान हुई न जादू, बस ढेर सारी लुढ़कन और हौसी के फुहारे। फिर भी टिटो ने हार नहीं मानी। अब उसने गत्ते के पंख बनाए और उन्हें लताओं से अपने कंधों पर कसकर बांध लिया। अब देखना, ये हाथी जरूर उड़ान भरेगा, उसने ऐलान किया और जितनी तेज दौड़ सकता था दौड़ा। लेकिन हर बार गुरुत्वाकर्षण जीत गया। टिटो धड़ाम से जमीन पर गिरता, घास में लुढ़कता, पर मुस्कुराता ही रहता। टिटो की लगन को देखकर जंगल के बाकी जानवर भी उसके पास इकट्ठा हो गए। सब उसके हौसले से बहुत प्रभावित थे और उसकी मदद करना चाहते थे। मिलकर उन्होंने लकड़ियों और पत्थरों से एक बड़ा सा झूला, सौ जैसा लॉन्चर बनाया। अब टिटो उस पर चढ़ा, गत्ते के पंख लगाकर पूरी तरह तैयार था अपनी सबसे बड़ी उड़ान के लिए। इस बार मैं जरूर उड़ूंगा, टिटो ने चहकते हुए कहा। सभी जानवरों ने झूले के दूसरे सिरे पर एक साथ जोर से छलांग लगाई और टिटो हवा में उड़ चला। कुछ पल के लिए टिटो ने सच में हवा को अपने नीचे महसूस किया। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था, आंखें चमक रही थीं। मैं उड़ रहा हूं, मैं सच में उड़ रहा हूं। लेकिन तभी चपाक, वो सीधा कीचड़ के गड्ढे में जा गिरा। कीचड़ चारों तरफ उछल गया। बंदर, खरगोश और कछुए तक कीचड़ से सन गए। सूंड से लेकर पूंछ तक कीचड़ में सना हुआ टिटो जोर जोर से हंसने लगा। उड़ना मजेदार है, लेकिन कीचड़ तो और भी ज्यादा मजेदार है, वह हंसते हुए बोला और ठंडी चिपचिपी कीचड़ में लौटपोट होने लगा। उसकी हंसी इतनी मजेदार थी कि सारे जानवर भी खुद को रोक नहीं पाए। सबने छलांग लगाई और कीचड़ में धप। अब जंगल का वह कोना एक बड़ा सा कीचड़ मेला बन गया। खुशियां, हंसी और छींटों से भरा हुआ। उसी पल टिटो ने एक बात समझी, उड़ने का सपना अच्छा था, लेकिन दोस्तों के साथ हंसी खुशी बिताना और जहां हो वहीं खुश रहना, वो उससे भी बड़ा खजाना